अरे भाई साहब यार, यहाँ बारिश रुका उत पटांग टेम पर चल यार, रुकेगी अक नहीं। वह मैं इंदर का फुप्पा यमा मम्मा उसका मुझे क्या आता रुका कि नहीं। भाई साहब मैं तो वैसे ही कह रहा था यार। वैसे ही क्यों कर रहे थे, हम मूड खराब कराने लग रहे हमारा भी यार। भाई गर्मी ज्यादा हो तो हम गर्मी में मर गए, सर्दी ज्यादा हो जो सर्दी में मर गए, बारिश ना हो तो मर गए, और बारिश हो तो रुकी क्यों नहीं। निकल ना और मैं तो थार दो अंगड़ मांस नहीं चढ़ता इन टाइम सुनो मई।